नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में सीखो हिंदी में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं साउंड प्रॉब्लम के बारे में। अगर दोस्तों आपके पास भी है टेक्नो का मोबाइल जिसका मॉडल नंबर है टेक्नो स्पार्क गो 2020, देख रहे हैं जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, टेक्नो स्पार्क गो 2020 या फिर टेक्नो KE5। आपको दोस्तों मैंने इसमें बता ही दिया कि अगर साउंड प्रॉब्लम हो रही है तो कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। आज की इस वीडियो में हम ये जानेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आपको आना है अपने फ़ोन की सेटिंग में। तो फ्रेंड्स आप इजीली अपने फ़ोन के मेन्यू में आकर यहाँ पर सेटिंग वाले ऑप्शन को ढूंढकर उसको ओपन कर सकते हैं। ये देख रहे हैं जैसे यहाँ पे सेटिंग वाला ऑप्शन मिल रहा है, तो इसको आपको टच करके ओपन कर लेना है। जैसे दोस्तों आप सेटिंग वाले ऑप्शन को टच करके ओपन कर लेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पर मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन वाला ऑप्शन, तो आपको इसको टच करके ओपन कर लेना है। जैसे दोस्तों आप इसको टच करके ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको चेक कर लेना है कि आपकी ये जो मीडिया वॉल्यूम, कॉल वॉल्यूम, अलार्म वॉल्यूम्स एंड रिंग वॉल्यूम, तो आपको ये सारी वॉल्यूम चेक कर लेनी कि पूरी है कि नहीं। अगर ना हो तो इनको आपको फुल कर लेना है इस तरीके से। और फुल करने के बाद आपको यहाँ पर मिलेगा वाइब्रेट फॉर कॉल्स वाला ऑप्शन, तो आपको इसको भी ऑन कर लेना है अगर ऑन ना हो तो। और यहाँ पर मिलेगा इंक्रीजिंग इनकमिंग रिंगटोन्स, तो आपको इसको भी यहाँ पर ऑन कर लेना, अनेबल कर लेना अगर ये ऑफ हो तो। ठीक है फ्रेंड्स, फिर आपको चेक करना है जहाँ तक आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आपके फ़ोन में साउंड आना शुरू हो जाएगा। अगर दोस्तों ये प्रोसेस काम ना करे तो मैं आपको एक दो ट्रिक और बता देता हूँ, तो उसको आप यूज़ कर लीजिएगा। इसके लिए दोस्तों आपको बैक आके सेटिंग में ही आपको अपने पेज को स्लाइड करना है ऊपर की तरफ। यहाँ पे सबसे लास्ट में आने के बाद आपको मिलेगा सिस्टम वाला ऑप्शन, तो आपको इसको टच करके ओपन कर लेना है। जैसे दोस्तों आप इसको टच करके ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा सिस्टम अपडेट वाला ऑप्शन, तो आपको इसको टच कर लेना है। जैसे दोस्तों आप इसको टच करके ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको मिलेगा ऑनलाइन अपडेट वाला ऑप्शन, तो आपको यहाँ से अपने मोबाइल फ़ोन को अपडेट कर लेना है अगर आपके फ़ोन में अपडेट अवेलेबल शो हो रहा है। जैसे ही इसको आप अपडेट करने के लिए टच करेंगे तो यहाँ पे अपडेट कर लेना। अगर आपके फ़ोन में अपडेट ना शो कर रहा हो तो आप उसको कोई दिक्कत नहीं, उसको अपडेट मत कीजिएगा। फिर आपको मैं तीसरा ट्रिक बताऊँगा, आपको वो यूज़ करना है। तो फिलहाल अगर अपडेट शो कर रहा है तो यहाँ से अपडेट करके इसको रीस्टार्ट पे टच करके इसको अपडेट कर लीजिएगा। अगर दोस्तों आपके में अपडेट नहीं शो कर रहा है तो आपको एक काम करना है। जो थर्ड ट्रिक है वो ये है कि आपको अपने फ़ोन में पावर का जो बटन है जिसको हम ऑन ऑफ का बटन बोलते हैं, इसको आपको प्रेस करना है इस तरीके से। प्रेस करने के बाद यहाँ पे आपको मिलेगा रीस्टार्ट वाला ऑप्शन, तो आपको यहाँ से स्वाइप करके ऊपर की तरफ अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है। फिर रीस्टार्ट होने के बाद आपका फ़ोन जब चालू हो जाएगा तो आपको अपने फ़ोन को एक बार यूज़ करके देखना है कि आपके फ़ोन की ये साउंड प्रॉब्लम सही हुई है कि नहीं हुई है। अगर दोस्तों आपके फ़ोन में ये तीनों ट्रिक वर्क नहीं करते तो आपको लास्ट में अपने मोबाइल को हार्डवेयर चेक कराना पड़ेगा। कई बार को होता है कि इसके रिंगर स्पीकर ख़राब हो जाता है, इसकी वजह से वर्क नहीं करता। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ को लाइक कीजिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच।